वेल्ड कर देंगे छुरी वाला जो नया लेना होता तो नया ले लेते, पर आवाज के दिए भाई। तो गाइस ये हमने एक RX 100 में से उतरवाया, बिल्कुल ओरिजिनल है इसको, बिल्कुल जेन्युइन। तो इसे चेक करेंगे, इसकी फिनिशिंग देंगे बढ़िया करके, इसे चमका देंगे, नवा कर देंगे इसे। ये छुरी वाला ये जुगाड़ करेंगे भाई, इसमें लगा के दिखाओगे तुम्हें, बने रहिए भाई वीडियो में। और बार इनका भी चल रहा काम, अरे इनका भी चल रहा काम, अरे यहाँ भी चल रहा। छुरी वाला सही रहा। फिलहाल इसमें वाला सिलेंसर है भाई। वाली भाई तो कैसे लगाना है इसे? ये इसमें हाथ है ना, इधर से बैंड होके जाएगा। हाँ ये इसमें ऐसे लगेगा, यहाँ एक बैंड लगा देंगे भाई, उसमें वेल्ड कर देंगे छुरी वाला जुगाड़, ये अलग हो जाएगा, जो बैंड होगा वो अलग हो जाएगा। अरे आवाज तो पूछो ही ना बात, बिल्कुल ओरिजिनल RX 100। ये बैंड पाइप के साथ जुड़ जाएगा ऐसे। वो नहीं है भाई, वो हम इसमें लगा सके 1500 का ले लिया, 1600 का ले लिया, 1200 का ले लिया, वो वाला नहीं है। वो ओरिजिनल लेना होता, नया लेना होता तो नया ले लेते, पर आवाज के दिए भाई पैसे, पुराना ही लेना था भाई। चेक कराएंगे भाई इस पर वेल्डिंग वोल्डिंग करके, फिलहाल तो इसकी धुलाई करेंगे, बहुत गंदा हो रहा। तो कुछ ऐसी थी, ये लगने के बाद देखते हैं कैसी लुक आएगी। तो अभी क्या हो रहा है भाई इसके साथ? प्राइम भाई किस चीज़ से हो रही है इसकी धुलाई? ये पेट्रोल है भाई, ये डीजल मिक्स, इससे बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। अभी दिखाएगी बंद कर दो। झुंझुने बजे पड़े, मजा नहीं आ रहा बिल्कुल। चल ऊपर ले, इसमें सिलेंडर लगाओगे। वो कौन देख रहा है? अच्छा गुल्लू। तो सिलेंडर चकाचौंध कर दिया था हमने, इस पे एक कोट और लगेगा भाई, ये लगा भाई मरसलान।